हेलो दोस्तों, क्या आप सर्दी खांसी जुकाम से परेशान हैं? क्या ढेर सारी दवाइयाँ खाने के बाद भी आप इससे छुटकारा नहीं पा पा रहे हैं? तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, आपको लाभ होगा, वो अभी बस कुछ ही दिनों में। अगर आपको सिर्फ सर्दी है तो आप 3 दिन सुबह शाम दूध में हल्दी डालकर उसे गर्म कर कर पिएं। बस 3 दिनों में सर्दी से छुटकारा मिल जाएगा। और अगर आपको खांसी है तो आप अदरक का थोड़ा सा भाग लेकर अपने मुंह में कुछ देर रखें, इससे लाभ होगा। या आप शहद में तुलसी की 2 पत्तियां डालकर उसे 2 चम्मच पिएं सुबह और शाम। बस 2 या 3 दिन इस क्रिया को दोहराएं, खांसी से तुरंत राहत मिलेगी। इससे आपका गला भी साफ होगा। और आप सुबह उठते के साथ बिना ब्रश किए आप गर्म पानी पिएं। इससे सर्दी खांसी जुकाम आपसे खुद ब खुद दूरी बना लेगी और इससे आपका पेट भी साफ होगा और पेट संबंधी सारी बीमारियां भी दूर होगी। तो दोस्तों, अंत में यही कहूँगा कि आप हमारे चैनल जेन्युइन हेल्थ टिप्स को सब्सक्राइब करें और जुड़े रहें हमारे साथ इसी तरह स्वास्थ्य संबंधी सलाहों के लिए। धन्यवाद। तो दोस्तों, मिलते हैं अगले स्वस्थ वर्धक प्रस्तुति के साथ। जय हिंद।